हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ये देखिए हमारे कबूतर, ये सारे कबूतर कैसे गुटक रहे हैं, गुटर गुटर। ये देखो, और कुछ हमारे पेड़ पौधे भी खा रहे हैं। देखो सारे पेड़ पौधे हमारे ख़राब कर रहे हैं। और दोस्तों ये बच्चा है ना, ये वाला, ये हमारा घर का बच्चा है। ये उड़ने लग गया है, 2-4 राउंड लेता है डेली। ये घर का पक्का हो गया है, अब घर का पक्का हो गया इसको। करीब हफ्ता भर हो गया हम इसको बाहर निकाल रहे हैं रेगुलर। और ये कबूतर हमारा उड़ करके आया है अभी, लाल वाला। ये कबूतर उड़ करके आया है। ये देखिए, ये सफ़ेद वाला कबूतर भी हमने बाहर निकाल दिया है, इसके पर आ गए हैं। एक ये कबूतर बाहर निकाल दिया है, लाल वाला कबूतर। ये कबूतर, ये पट्ठा देखो ऊपर बैठ गया है। और कुछ कबूतर हमारे छतरी के ऊपर बैठे हुए हैं। मैं दिखाता हूँ आपके पास से दिखाता हूँ। ये देखो, कुछ कबूतर हमारे छतरी के ऊपर बैठे हुए हैं। ये देखिए, ये 2 बच्चे हैं हमारे। अब थोड़े थोड़े ठीक ठीक से लग रहे हैं। ये इनको दवाई वगैरह दे रहे हैं हम, थोड़े ठीक लग रहे हैं। बच्चे दोनों बीमार हो गए थे ये सादा वाले। हम इनको अलग ही रखते हैं, दोनों बच्चों को इनको अलग ही रखते हैं। उस वाले जाल में दोस्तों ये सारी मादीने हैं, ये सारी मादीने उस वाले जाल में। सिर्फ इसमें एक नर है और एक पट्ठा है। नर ये हरा वाला है, और एक ये बच्चा हमारा, ये छोटा बच्चा है। इसको जल्दी बाहर निकालेंगे। और दोस्तों ये देखो, ये काला वाला हमारा, ये बाहर निकलेगा। इसका बच्चा ही रहा, बच्चा इसका स्वस्थ है, ठीक है। ये देखो, ये बच्चा है। अब इसको भी हम जल्दी बाहर निकालेंगे। दोस्तों बाहर निकाल करके दिखाता हूँ इसको मैं आपको। अभी इस बच्चे को बाहर निकाल के दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों बच्चा, ये देखो, इसकी आंखें देख लो। अभी इसने खाना खाया अपने पापा से, इसको अंदर छोड़ते हैं। ये देखो दोस्तों, ये रहा बच्चा। ये काला वाला कबूतर बाहर निकल गया है। और दोस्तों ये बच्चा है ना, देखो इसके इसके पापा मम्मी दिखाता हूँ मैं ओरिजिनल। देखो ये वाला तो इसका पापा है, इसकी आंखें देखो। ये इसका पापा है, और ये वाली इसकी मम्मी है। ये बैठी हुई है, दिखाता हूँ। ये बैठी हुई है, ये इसकी मम्मी है। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है, हमारे कबूतर आपको कैसे लगते हैं। थैंक यू दोस्तों।